हाय गाइस, कैसे हैं। ये है मेरे पास कैशियो CTX 9000 अरेंजर कीबोर्ड। ठीक है, ये बहुत बढ़िया कीबोर्ड है, बहुत अच्छा कीबोर्ड निकल रहा है। इसके स्पीकर दिए हैं दो, जिनमें हाई वॉइस है। ठीक है, और 61 कीज, जिसमें पिच बैंड एंड मॉड्यूलेशन अरेंजमेंट है। और इसकी आवाज़ बहुत ही प्यारी है, बहुत ही ब्यूटीफुल आवाज़ है इसकी। थोड़ा बजा के देखते हैं, चलें थोड़ा इसको आपको सुनाते हैं। ठीक है, बहुत ही प्यारी आवाज़ निकल के आ रही है। बहुत अच्छा कीबोर्ड है ये।